गाइस गांव आया था तो सोचा था कि प्रकृति में घूमूंगा। यहाँ आके पता चला प्रकृति मामा के यहाँ पे चली गई साली। और यहाँ की लाइट मुंह उठा के अपनी माँ के चली गई। आने का नाम नहीं ले रही है गाइस। लेकिन इस आपत्ति के अवसर में भी मैं एक आविष्कार कर रहा हूँ। मैं अपने इस पसीने से एक समुद्र क्रिएट कर रहा हूँ, जिसके दो फायदे हैं गाइस। पहला, ये तो असली समुद्र से भी ज़्यादा खारा है। और दूसरा, एक गटर से भी ज़्यादा बदबू आता है। तो आप सभी कम से कम एक बार मेरे इस समुद्र में जरूर नहाएं, जिसका नाम है एक डुबकी मार और सीधा नरक में पधार। क्योंकि जैसे तुम्हारे कर्म हैं उस हिसाब से तुम्हें क्या, तुम्हारी गर्लफ्रेंड को भी स्वर्ग नसीब नहीं होगा। तो सो टैग योर गर्लफ्रेंड। और जिसकी गर्लफ्रेंड नहीं है वो मुझे रात के 10 बजे गूगल पर आके मिले। एक सभा का आयोजन हो रहा है और अपनी अपनी हेडफोन जरूर ले आए। ठीक है। जय जॉनी बाबा।